सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामाइन मैलेट सिरप। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में जान लें। तो दोस्तों यह सिरप आपको 75 से लेकर 80 रुपये के आसपास मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में। इस सिरप में आपको फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg तथा क्लोरफेनिरामाइन मैलेट 2 mg प्रति 5 ml में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के ब्रांड नेम के बारे में। इस सिरप का ब्रांड नेम है टीमिनिक सिरप। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में एलर्जी हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। आँख या नाक से पानी गिरता हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। सर्दी जुखाम के कारण खांसी आता हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। फेफड़ों में कफ जम गया हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग करते हैं। शरीर पर लाल चकत्ते या खुजली होता हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। कान या नाक में सनसनाहट हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। दवा का रिएक्शन होता हो या दवा का रिएक्शन हो उसमें इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। एलर्जी और खांसी सर्दी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। इस सिरप को हम अपने बच्चों में जो 6 से 10 kg के आसपास हो उसे यह सिरप 3-3 ml दिन में 2 से 3 बार दें और उसको या बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चों को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। उल्टी या मतली हो सकता है, थकान महसूस हो सकता है, नींद लगने लगता है, कब्ज की समस्या हो सकती है, बेचैनी हो सकती है, घबराहट हो सकता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई समस्या हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, घबराहट होता हो, गुर्दे की बीमारी हो इत्यादि की समस्याएं यदि आपके बच्चों में दिखता हो तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।